दोस्तों, खांसी एक बहुत ही आम बीमारी है जो मौसम बदलने के साथ चाहे बच्चे हों, बुज़ुर्ग हों या बड़े हों, सबको लगभग हो ही जाता है। उसके लिए अगर हम मार्केट में जाते हैं तो खांसी की बहुत सारी दवाइयाँ मार्केट में अवेलेबल हैं जो कि काफ़ी महंगी भी होती हैं और साइड इफ़ेक्ट भी उसके बहुत सारे होते हैं। अगर हम अपने घर में ही खांसी की दवा बना लें जो कि पूर्णतः आयुर्वेद है तो बहुत अच्छी बात होगी, जो हमारे स्वास्थ्य के लिए भी लाभदायक है। तो दोस्तों, आज जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ ये खांसी की बहुत ही अचूक दवा है जिसको हम अपने घर पे बना के अगर हम सेवन करते हैं तो 2 से 3 दिन या बहुत अगर खांसी जकड़ गई हो तो 3 से 4 दिन में खांसी हमारी पूरी तरह से ठीक हो जाएगी और हम पूर्णतः स्वस्थ भी हो जाएंगे। तो आइए दोस्तों, देखते हैं कि क्या क्या चीज़ें हैं जो खांसी के लिए काम करेंगी। सबसे पहले तो अदरक है जो मार्केट में मिलता है, आपको पता ही होगा। अदरक का अगर हम पेस्ट बना लें और उसके रस को 1 से 2 चम्मच, जो मैं आपको निचोड़ के दिखा रहा हूँ, 1 से 2 चम्मच की मात्रा में हम उसके रस को, अदरक को अच्छी तरह से कूट के और उसके रस को निकाल लेते हैं और एक बाउल में उसको अच्छे से रख लेते हैं। साथ में अगर हमारे घरों में तुलसी है, आप देख रहे हैं ये तुलसी होगा, अगर हमारे घरों में तुलसी है तो उसके 5-6 पत्ते को साथ में ही, अदरक के साथ में ही कूट लें और उसके रस को उसमें मिक्स कर दें जो मैंने पहले ही मिला रखा है उसमें। उसके बाद आप ये जो शहद है, आप देख रहे होंगे शहद है, शहद अगर 1 चम्मच अदरक का जूस है, रस है, तो आप 2 चम्मच शहद मिला दीजिए उसमें। और इसको अच्छी तरह मिला लीजिए। ये शहद और अदरक का जो रस है ये इसमें काफ़ी अच्छी तरह मिक्स हो जाएगा। ये आप देख रहे होंगे अभी मिक्स हो जाएगा ये। तो दोस्तों, हमने इसमें 3 चीज़ें मिलाई हैं। पहला, तुलसी पत्ते का रस, अदरक का रस और शहद। ये जो 3 चीज़ें हैं पूर्णतः आयुर्वेदिक हैं जो हमारे शरीर के लिए किसी भी तरह से कोई नुकसान नहीं पहुंचाएंगी। और अगर किसी को ज़्यादा खांसी है, जो काफ़ी काली खांसी होती है, सूखी खांसी होती है, तो इसमें 1 चुटकी अगर आप काली मिर्च का पाउडर अगर मिला दें तो वो भी काफ़ी लाभप्रद होगा। अब इसको सेवन कैसे करना है, तो इसको 1 से 2 चम्मच दिन में 3 बार सेवन करिए, सुबह, दोपहर और शाम। अगर खांसी ज़्यादा है तो 3 बार, नहीं तो 2 बार। हमारे बच्चों को भी ये जो जूस बना रखा है ये ज़्यादा बुरा नहीं लगा क्योंकि इसमें ऑलरेडी शहद मिला रखा है, तो ये उनको मीठा लगेगा और हमारे बच्चे भी इसको आसानी से सेवन कर सकते हैं और खांसी से छुटकारा पा सकते हैं। तो दोस्तों, अगर इस छोटी सी रेसिपी आपको पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और आने वाले और भी अच्छे अच्छे छोटे वीडियो जो हमारे घरों में है, हमारे स्वास्थ्य के लिए लाभदायक होते हैं, हम आपको पहुंचाते रहेंगे। थैंक यू वेरी मच।